कहते हैं जी कि लंदन का मौसम बड़ा बेवफा होता है, जिसकी किसी करवट का कोई पता नहीं चलता। तो सेम इसी तरह सऊदी अरब में हरत का मौसम भी ऐसा ही है। इसकी किसी करवट का पता नहीं चलता। आज दिन को बहुत शदीद किस्म की गर्मी थी, फिर एकदम से तूफ़ान आया और अभी बारिश। वीडियो अटैच की, देखें।